अमेरिका में रहे, कनाडा में रहे, लेकिन मैंने अपना असल नहीं छोड़ा। वहाँ के माशरे की अच्छाइयाँ अपनाई। तो भूखे हो आप शायद, वहां से मुझे दो, मुंह से निकाल के दोगी? थोड़ा सा दो ना, अच्छाइयाँ तो मैं यही और है भी ना लेके कि आऊंगी। दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी नहीं की जाती। हर एक को जीने का हक मिलता है दो ना। और हमारा मजहब भी तो यही कहता है कितने कि भूखे। दूसरों की जिंदगी में नहीं रहना चाहिए। अस्तगफुरुल्लाह, अस्तगफुरुल्लाह। मैं नहीं खा रही, मैं खफा हूँ। चल वरना पीछे हो बहस जाओ। करना मुझे भी आता है और मैं चायलों के मुंह नहीं लगती। अरे सुन लिया, भेड़ों के छत्ते में हाथ डालने से